एक छोटा सा पपी था जिसका नाम था मुन्नू। रोज वो अपने घर के बाहर रखे बड़े पत्थर पर चढ़ने की कोशिश करता, लेकिन उसका नन्हा शरीर फिसल जाता। हर गिरने पर उसकी छोटी टांगें कांपती, पर वो कभी पीछे नहीं हटता। 3 दिन, 5 दिन, 9 दिन, मुन्नू बस कोशिश करता रहा। 10वें दिन उसने पहले छोटे पत्थर जमा किए, फिर उन पर चढ़कर ऊंचाई बढ़ाई। धीरे धीरे वो ऊपर पहुंचा, इस बार बिना गिरे। मुन्नू ने जोर से पूंछ हिलाई। उसकी जीत छोटी थी, लेकिन उसका सबक बड़ा। हार सिर्फ तब होती है जब कोशिश रुक जाती है।